सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स को आर्टिकल 142 के तहत प्रिंसिपल्स ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स के अकॉर्डिंग गिल्टी को डिसाइड कोर्ट करेगा, ना कि स्टेट। और बुलडोजर जस्टिस से अनार्की प्रमोट हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने एक्स्ट्रा लीगल प्रैक्टिस को चैलेंज करा है, जिसमें क्रिमिनल एक्टिविटीज से जुड़े लोगों के घरों को तोड़ा जाता है, जिनमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान और दिल्ली जैसे रीजन्स है। सुप्रीम कोर्ट ने इन एक्शंस को वायलेशंस ऑफ फंडामेंटल राइट्स माना है अंडर आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ई, राइट टू शेल्टर ऑफ द अक्यूज्ड फैमिली। जस्टिस, लॉ और ड्यू प्रोसेस को फॉलो करके होना चाहिए।